हेलो फ्रेंड्स एंड फैमिली, आपका एक और नए वीडियो में स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये वीडियो मेरे होम स्टे के रूम का है जो कि अभी खाली है। और मैं वीडियो बनाया आप लोगों के लिए कि आप लोगों को कभी भी मौका मिले हिमाचल धर्मशाला आने का तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और मेरी जगह पे आप इंजॉय कर सकते हैं होम स्टे में। जैसे कि देख सकते हैं, डबल बेड का रूम से क्लीन है और अच्छा व्यू है, बालकनी है यहाँ पे। और अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए लोगों के साथ और प्यार दीजिए बहुत सारा वीडियो में।